आज मैं आपको अपने दोस्तों की आवाज़ों की नकल करके दिखाऊंगी। ये है चिड़िया, चू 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 चू। और ये है तोता, टे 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 टे। और ये है बिल्ली, म्याऊ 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 म्याऊ। और ये है कबूतर, गुटर हूँ गुटर हूँ गुटर हूँ गुटर हूँ। और ये है शहद की मक्खी, बज़ बज़। और ये है मेंढक, टर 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 टर। कैसी लगी इसकी आवाज़? क्या आप भी मेरे दोस्तों की आवाज़ों की नकल कर सकते हैं? चिड़िया की आवाज़ निकालिए। और इसके बाद आपको तोते की आवाज़ निकालनी है। बोलिए तोते की आवाज़। और अब मुझे मानो बिल्ली की आवाज़ निकाल कर दिखाइए। कबूतर की आवाज़ निकाल सकते हैं आप, निकालिए। और शहद की मक्खी की आवाज़। मेरा आखिरी दोस्त आ रहा है मेंढक, इसकी आवाज़ निकालिए। शाबाश।